हेलो एवरीवन, वेलकम बैक टू योर ओन चैनल स्टडी विद अलका कंटवाल। आपका चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। तो जो कैंडिडेट्स जिन्होंने Dsssb का फॉर्म भरा था और उन्होंने JJA का फर्स्ट सेकंड राउंड क्लियर कर लिया है और अब वो लोग थर्ड ईयर के लिए पहुंच गए हैं, उनको बहुत बहुत कॉन्ग्रेचुलेशंस एंड ऑल द वेरी बेस्ट फॉर योर अपकमिंग लेवल्स। तो जो थर्ड राउंड है वो टाइपिंग है, बहुत बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है और आई थिंक ऑल ऑफ यू मस्ट बी प्रिपेयरिंग, क्योंकि जब मैं पहले वीडियो बना रही थी रिगार्डिंग द ट्रांसलेशंस एंड ऑल, तभी भी मैं आपको बार बार बोल रही थी कि कम से कम टाइपिंग के लिए आप आधा एक घंटा निकाल के रखो। तो जो बच्चे जिन्होंने वो कंटिन्यू रखी वो प्रैक्टिस, तो डेफिनेटली दे वुड हैव सीन द चेंज इन देयर स्पीड। तो अब देखते हैं जिन्होंने नहीं की और उनको क्या स्ट्रैटेजी अपनानी चाहिए फॉर योर टाइपिंग टेस्ट। तो फर्स्ट ऑफ ऑल, तो फर्स्ट जो चैलेंज आ गया है इसमें, फर्स्ट तो हो गया है कि इट विल बी पेपर टू स्क्रीन। पेपर टू स्क्रीन है तो उसमें आपका थोड़ा सा जो है डिफिकल्ट लेवल थोड़ा और हाई हो जाती है, बिकॉज यू हैव टू जस्ट सी द पेपर एंड देन यू हैव टू टाइप ऑन द स्क्रीन। और उन्होंने रिक्वायरमेंट मांगी है 40 वर्ड्स पर मिनट। ठीक है, उन्होंने मेंशन नहीं किया है कि कितना परसेंट एरर इज अलाउड, बट अप्रोक्सीमेटली 3% एरर्स दे विल अलाउ। और आपको 10 मिनट का टाइम दिया जाएगा। और एग्जाम, प्लीज व्हेन यू आर गोइंग टू योर एग्जाम सेंटर प्लीज बी ऑन टाइम। सबसे इंपॉर्टेंट तो ये है कि आप टाइम में जाओ, और ऐसे नहीं कि लास्ट मोमेंट में पहुंच रहे हो। तो टाइम पे जब जाओगे, व्हेन यू आर अलॉटेड द प्लेस, आपको बताया जाएगा कि आप यहाँ पे बैठ के टाइपिंग करने वाले हो। अपना कीबोर्ड को अच्छे से आप चेक कर लेना, सारी कीज प्रेस करके देख लेना कि आपकी सारी कीज काम कर रही हैं कि नहीं, सारे फंक्शन कीज एवरीथिंग चेक, एवरी ईच एंड एवरी की। ठीक है, पहले आपको वो टाइम भी चाहिए, ऐसे नहीं कि आप ऑन डॉट पहुंच रहे हो तो इट विल बी वेरी डिफिकल्ट। आप जिस चेयर में बैठ रहे हो वो कंफर्टेबल है कि नहीं, एवरीथिंग, द मॉनिटर इट इज प्रॉपरली डिस्प्लेइंग, उसमें कोई एरर तो नहीं है, उसमें क्लियर है कि नहीं स्क्रीन, सारा चीज जब आप जाके चेकआउट जरूर कर लेना। इफ द नंबर कीज आर वर्किंग प्रॉपरली, एवरीथिंग यू विल चेक। ठीक है, तो वो सबसे पहले इंपॉर्टेंट चीज है। और अभी से आप वैसे ही प्रैक्टिस करने लग जाओ। अभी जो टाइपिंग प्रैक्टिस कर रहे हो अगर बहुत कम है, अभी भी 35 तक पहुंच गए हो, तो गिव ज्वाइन अ इंस्टीट्यूट, वहां पे 2-3 घंटे बैठ के प्रैक्टिस करना है। जिसका 45 to 50 पहुंच गया है स्पीड, तो डेफिनेटली उनका बहुत चांस है कि ये राउंड भी आपका आराम से निकल जाएगा। एंड जस्ट डोंट पैनिक। वहां पे क्या होता है, और जिनकी बहुत अच्छी प्रैक्टिस हो गई है तो वो भी कोचिंग जा सकते हैं 1 महीने के लिए, अभी कुछ ही दिन बचे हैं, ताकि कि वो जो जब टाइपिंग का आवाज आ रहा होता है तो आप लोग कैसे उस समय भी फोकस होके अपना बनाए रखो। तो वो प्रैक्टिस के लिए आप जाके एक कोचिंग में जाके, आप टाइपिंग इंस्टीट्यूट में जाके प्रैक्टिस जरूर जरूर कर लेना। ठीक है, और दूसरी चीज है कि एंग्शियस नहीं होना है। एंग्शियस जब हो जाते हैं तो आप लोगों के एरर्स बढ़ जाते हैं कि टाइम कम बचा है, तो 2 मिनट बचा है, उसमें बहुत स्पीड कर दिया और बहुत सारे एरर्स आ गए, सो दैट इज नॉट ओके। ठीक है, तो वो हमको उसमें बचना है। और अब आप लोगों का 7 सितंबर से लेकर 28 सितंबर तक आपका ये जो राउंड है, तो जो जिन्होंने एसपीए दिया है तो इतना तो आप टेंशन मत लो कि बहुत आप लोगों का जो ऐसे है वो बहुत कॉम्प्लिकेटेड होगा। इट्स नॉट कॉम्प्लिकेटेड, इजी इजी पैराग्राफ्स आ रहे हैं टाइपिंग के लिए, इजी टू मॉडरेट। यू विल नॉट एक्सपेक्ट, ऐसा नहीं है कि बहुत हार्ड दे दिया कि स्पेलिंग बहुत हार्ड वर्ड्स वाली, वैसी नहीं आ रही है एज पर द एसपीए कैंडिडेट्स। अब जो है आपका, बहुत सारे बच्चे ये भी चिंतित हैं कि उनका सीजीएल का एग्जाम की डेट्स भी कहीं क्लैश ना हो जाए। सो प्रोबेबिलिटी कि आपका जो क्लैश होगा वो बहुत कम है, क्योंकि सीजीएल जनरली मंडे टू फ्राइडे एग्जाम कंडक्ट कराता है, जबकि Dsssb वीकेंड्स में होगा। तो आपका क्लैश हो जाएगा, ये सब चिंता करने की जरूरत नहीं है। और जिनका अभी तक 35 में पहुंच गए हो तो कोशिश जो है अपना बरकरार रखो, और क्योंकि यू नेवर नो, सो इंक्रीज योर स्पीड। वहां जाके पैनिक नहीं होना है, यू हैव टू बी रिलैक्स्ड। इफ यू आर रिलैक्स तो आपका आधी जंग वैसे ही आप लोग ने जीत ली होती है। ठीक है, तो ये है आपका इंपॉर्टेंट इंस्ट्रक्शन। अगर आपको और कोई डाउट है तो मुझको आप कमेंट बॉक्स में वो कर सकते हैं। जिसका टाइपिंग लेवल निकल जाएगा, डू लेट मी नो,
उनके लिए जो आपका 4th टियर है, जो कि इंटरव्यू राउंड है, हाउ विल यू प्रेजेंट योरसेल्फ इन द इंटरव्यू, हाउ विल यू गिव द आंसर्स, उसके लिए मैं एक अलग से सीरीज बनाने का सोच रही हूँ. सो डेफिनेटली आफ्टर योर टाइपिंग टेस्ट डू लेट मी नो कि आपका एग्जाम कैसे हुआ. सो आई विल जस्ट गिव यू द हाउ टू प्रिपेयर योरसेल्फ फॉर द इंटरव्यू. तो अगर आपको चैनल में आप पहली बार आ रहे हो तो डेफिनेटली सब्सक्राइब कर दीजिएगा और बेल नोटिफिकेशन को आप क्लिक कर दीजिए, ताकि जो भी न्यू नोटिफिकेशन होगी या जो भी आपकी क्वेरीज होगी वो आप तुरंत आपको मिल जाए. सो ऑल द बेस्ट फॉर योर टाइपिंग एग्जाम. लगे रहो. अगर 30-35 है तो 1 hour इज नॉट इनफ, 2-3 hours लगे रहो. एंड टू हैव अ फील ऑफ दैट कि एग्जाम कैसे होने वाला है, कोई टाइपिंग इंस्टीट्यूट ज्वाइन कर लो जहां पे की कम से कम 15-20 बच्चे साथ में प्रैक्टिस कर रहे हो. ऐसे नहीं कि टाइपिंग इंस्टीट्यूट ज्वाइन कर लिया और सुबह चले गए वहां पे टाइपिंग कर रहे हैं, अकेले आप कर रहे हो. सो ऐसे नहीं. जब वो टाइपिंग की आवाज आ रही है, इंस्टीट्यूट में बैठे हो, यू नीड टू हैव दैट फील ऑफ द एग्जाम. So that is my suggestion. So all the very best, and let's hope we meet again soon. Till then, take care, God bless, and happy Janmashtami to all of you. Hare Krishna. Thank you, everyone.